फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हम लोग जाने वाले थे फ़ैन लेने, तो हम लोग निकल चुके थे घर से और लेने के लिए फ़ैन, क्योंकि हमको ज़रूरत था फ़ैन की। तो आप लोग देखिए हम लोग कौन सा फ़ैन लाते हैं और उसको अनबॉक्सिंग करते हैं। तो मैं शॉप से जाकर फ़ैन ले आया था और ये मेरे हाथ में फ़ैन था, और हम लोग पहुँचते हैं अपने रूम पे और इसको अनबॉक्स करके आप लोग को दिखाते हैं। तो हम पहुँच गए हैं रूम पे और अब चलो इसको ओपन करते हैं, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं।